अस्सलाम वालेकुम। ये मैं हूँ, ये कुल्हाड़ी है और ये मेरा गांव है। असल में बात ये है, आज हमारा प्रोग्राम है हाइकिंग के लिए निकलने का। हाइकिंग के लिए आज जो जगह हमने चूज की है वो लहरी पार्क है। हमारे गांव से पंडोरी की तरफ जाएं तो बरल की तरफ जाते हुए एक रास्ता लहरी पार्क की तरफ जाता है। ये गांव से गुजरता है। आइए देखते हैं, आपको दिखाते हैं वो गांव भी कैसा है, रास्ते कैसे हैं और लहरी पार्क वहाँ से कितने फासले पर है। आइए देखते हैं, चलें। अगर आप दीना की तरफ से आ रहे हैं तो पंडोरी पुल क्रॉस करते साथ ही सेंट पब्लिक स्कूल मंगला कैंट का बोर्ड है। आप यहाँ से बरल की तरफ मूव होंगे। मंगला कैंट से जैसे ही आपने लेफ्ट लिया, अंदर आए तो थोड़े से फासले पे आपको पोठा का बोर्ड नजर आएगा। ये पोठा गांव है, इसके अंदर अभी हमने जाना है और यहाँ से रास्ता आगे लहरी की तरफ जाएगा। अगर आप पोठा से लहरी पार्क की तरफ हाइकिंग के लिए जाना चाहते हैं तो इस गली को फॉलो करें। यहाँ पर मस्जिद है, वो पानी की मस्जिद नजर आ रही होगी। ये गली आगे जाती है और वो गली का एंड है। यहाँ से आके ट्रैक है जो लहरी पार्क की तरफ जा रहा है।